वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारुफ करवा दें। मेरा नाम नुमान अख्तर है। नुमान, आपका भी पहला टेस्ट है, जी सर, पहला टेस्ट है। होम रो है। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। पूछे सर। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड पढ़ रहे हैं? जी सर। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ब्लैंक पेज क्या होता है? तो खाली पेज होता है इसका, खाली blank पेज, ठीक है जी, वेरी गुड। आप टाइप करना शुरू करें, शाबाश। यार पूछें, किसी और ने टेस्ट देना है? आपने? ठीक है। ओहो नुमान, एक नंबर से आप रह गए हैं। 50 के करीब ही आप पहुंच गए हैं, 49 नंबर आए हैं। लेकिन इस हिसाब से आपका स्कोर 50 से कम रहा है, तो 50 से कम रहने पर आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। लेकिन वेरी गुड, ये अच्छी कोशिश थी।